गाइस हमारे एलजी कंपनी का माइक्रोवेव है जो गाइस इसकी पावर सप्लाई हम चालू करते हैं और चालू करके देखते हैं क्या फॉल्ट है पीसी में। ये गाइस हमने इसकी पावर सप्लाई चालू कर दी और गाइस ये ऑन होने के बाद हम इसको ये बटन दबा रहे हैं और इसका कोई बटन वर्क नहीं कर रहा। तो गाइस इस पीसी में फॉल्ट है और आज हम आपको ये पीसी भी रिपेयर करना सिखाएंगे। चलिए गाइस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना भूलिएगा, जिससे कि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन जानकारी मिलती रहे। चलिए गाइस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये देखिए कि जैक इसमें लगा हुआ है। ये गाइस ये हटा दिया और गाइस ये देखिए इसका ये हटा दिया जैक। और गाइस जैसे जैसे आप इसके बाहर निकालें वो आपको ध्यान रखना है कि गाइस कैसे कैसे ये हालांकि अब इसी तरीके से आपको ये लगाना है। ये देखिए ये लग कर लिया। हमारी डिस्प्ले वाली जो पीसीबी है इसको भी अलग कर लेते हैं गाइस। इसके भी पेच है। और गाइस हमने इसके सारे पेच खोल दिए हैं। ये देखिए जितने पेज थे अब इसमें से बड़ी आहिस्ता से निकालेंगे। ये देखिए गाइस हमारी डिस्प्ले वगैरह सब निकल चुकी है। चलिए गाइस अब हमें करना क्या है, हमें गाइस इसके ये स्विच जो है इसके ये चेंज करने हैं सारे, फिर ये हमारा ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स इसके जो बटन लगे हुए हैं पुश बटन, अब फ्रेंड्स इसको हम निकाल लेते हैं। ये शोल्डर हमारे शोल्डर से निकाल देते हैं इस तरीके से। शोल्डर से हमने स्विच निकालनी है इसके और जितने भी इसके पुश बटन है ये निकाल लेते हैं और इनसे नहीं उठाने अब स्विच डालते हैं। चलिए फ्रेंड्स इस तरीके से गाइस हमने ये पुश बटन ले लिए न्यू। अब इसको हम इसमें डालते हैं इस